फाइनली तुम लोग इंडियन हिबी डायरा गेम का न्यू अपडेट आ चुका है और इस न्यू अपडेट में न्यू ट्रैक्टर का ट्रॉली, न्यू क्रेन एंड न्यू रोड रोलर का भी ऐड किया गया है। सब कुछ का चीट कोड जानना चाहते हो तो वीडियो को एंड तक देखते रहना, बट उससे पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सबसे पहले मैं आप लोगों को क्रेन का चीट कोड बता देता हूँ, तो क्रेन का चीट कोड बताने से पहले प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना। तो क्रेन का चीट कोड है 5366। जैसे आप लोग ये डाल कर दोगे तो क्रेन आ जाएगी। अभी मैं आप लोगों को रोड रोलर का चीट कोड बताता हूँ, तो रोड रोलर का चीट कोड है 5777 एंड अब मैं तुम लोग को बताता हूँ ट्रैक्टर का ट्रॉली का चीट कोड, तो उसका चीट कोड है 5888। जैसे आप लोग ये कैलकुलेटर में डाल कर दोगे तो उसके बाद आप लोगों के सामने आ जाएगी 5। जैसे आप लोग 5888 कैलकुलेटर में डाल दोगे तो आपके सामने आ जाएगी ट्रैक्टर का ट्रॉली। तो आप लोग कमेंट करके बताना आप लोगों को वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक कर देना।